सुपर मोटर बॉडी के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आपके सामने पेश है बोलेरो FB जो कि बनने आई है गुजरात से, बड़ौदा से, जिसका काम हो चुका है कंप्लीट, कुछ काम बाकी है। और ये गाड़ी आपके सामने है, इसमें अच्छी तरह से लाइटिंग लगाई गई है। ग्लास पे लाइटिंग है, बॉडी के ऊपर लाइटिंग है, बोनट में लाइटिंग है। आगे भी आप देख सकते हैं लाइटिंग नजर आ रही है आपको। केबिन के नीचे भी लाइटिंग है जो कि काफी शानदार लुक दे रही है अपना। केबिन के अंदर भी लाइट लगाई गई है इसमें, LED साइड इंडिकेटर लाइटिंग भी है इसमें। जो कि बहुत ही शानदार और गजब का लुक आ रहा है इस बॉडी का। और बॉडी में भी काफी हेवी काम किया गया है, आप देख सकते हैं। लाइटिंग का काम भी काफी अच्छा है, बॉडी मटेरियल भी काफी अच्छा हेवी है। बॉडी में नीचे भी लाइटिंग लगाई है। पीछे से दिखाते हैं आपको गाड़ी। पीछे 3 लकड़ी के फंटे हैं, हेवी डाला है, नीचे रबर भी लगाया गया है जो कि बहुत ही शानदार लुक दे रहा है। ये काम सुपर मोटर बॉडी द्वारा किया गया है जो कि काफ़ी फिनिशिंग से और समय पर काम करते हैं। आप देख सकते हैं नीचे भी लाइटिंग नज़र आ रही है आपकी गाड़ी की। डैशबोर्ड में भी साइड में लाइट है, सिलेंडर पे भी लाइट दी गई है इसमें LED जो कि काफ़ी शानदार लुक दे रही है अपना। और आगे से तो आप देख ही सकते हैं बेस्ट लुक आ रहा है। सुपर मोटर बॉडी द्वारा बनाया गया है ये सब काम। दीवानापन है, दीवानगी है, सुना है मैंने ये बेखुदी। सुपर मोटर बॉडी कांकोली, राजसमंद, राजस्थान नंबर 1। कांकोली में एकमात्र वर्कशॉप है जहां ऐसा काम होता है। बाकी तो सब अपनी अपनी नकल उतारते हैं, तो नकलों से सावधान रहें। और ऐसा काम करवाना है तो सुपर मोटर बॉडी से ही संपर्क करें ताकि आपको समय पर काम मिले और बेहतर काम मिले, अच्छा काम मिले। और आपको ये वीडियो अच्छी लगे, बॉडी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हम आपके लिए आगे और बेहतर वीडियो ला सकें, अच्छी अच्छी गाड़ियों की वीडियो आपको दिखा सकें। बहुत सारी गाड़ियाँ अभी बन रही है, उनकी वीडियो भी जल्द आने वाली है। सब में एक अलग अलग डिफरेंट काम किया जाता है, कस्टमर डिमांड पे काम किया जाता है। जैसा कस्टमर मांगते हैं वैसा काम होता है। जैसा कस्टमर बोलेगा वैसा काम मिल जाएगा। तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। सुपर मोटर बॉडी कांकोली, राजसमंद, राजस्थान।